देखो बाहर का मौसम कैसा हो रहा है, बिल्कुल अंधेरा सा हो रहा है, बिल्कुल बारिश हो रही है ना। पटियाला में बहुत बारिश हुई, बहुत रात में बारिश हुई, रात से बारिश हो रही है। और अभी सुबह के 6 बज रहे हैं, अभी बारिश रुकी है। और ऊपर से मेरा बेटा जो है रात भर जगता रहा, वो सोया ही नहीं। वो बारिश हो रही है, कह रहा है कि बारिश बंद करवा दो, बारिश बंद करवा दो। अब जाके सोया। ऊपर से मुझे हवा लग गई, खांसी उठ रही है। और ये मेरे हस्बैंड शुजा अभी सो रहे हैं। हाय तो कर दीजिए, अरे हाय तो कर दीजिए। हाँ नींद आ रही है बहुत ज्यादा, रात भर काम किए हैं इसलिए इनका लैपटॉप का काम है। और अब मैं जा रही हूँ काढ़ा बनाने, काढ़ा बना के पीऊंगी मैं, जिससे कि मेरे को खांसी ज्यादा ना बढ़े। खांसी तो मेरे को पहले से ही हो रही थी, लेकिन ठीक हो रहा था, लेकिन लास्ट मोमेंट पे हवा लग गई दोबारा और ठंडे से खांसी बढ़ गई। ये मैं काढ़ा बनाने जा रही हूँ। पानी डालूंगी मैं 2 कप पानी ले रही हूँ मैं। थोड़ा सा आधा चम्मच सौंफ ले रही हूँ। थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट ले रही हूँ मैं। और ये थोड़े से गुड़ ले रही हूँ मैं। मैं इसको अच्छे से पका लूंगी मैं गैस पे, गैस ऑन करके, जब तक कि ये 1 कप पानी न रह जाए तब तक इसको पकाऊंगी मैं। आज ना लाइट भी नहीं है हमारे यहाँ, रोशनी भी कम आ रही है। ये मैं थोड़ी सी दालचीनी भी डाल रही हूँ। अब ये पक जाएगा, उसके बाद मैं इसको पी लूंगी फटाफट, जब 1 कप पानी रह जाएगा तो। बन गया मेरा काढ़ा। अब मैं इसे ठंडा होने दूंगी, थोड़ा नॉर्मल गुनगुना जब हो जाएगा तब मैं गुनगुना इसे पीऊंगी। क्या हूँ भाई साला। मैंने एक तरफ चिकन भी रख दिया है बनने के लिए। चिकन भी मेरा तब तक रेडी हो जाएगा जब तक मैं काढ़ा पीऊंगी। फिर बाद में हम रोटी बना के फटाफट नाश्ता कर लेंगे। मेरा काढ़ा हो गया है, अब मैं इसको पी लूंगी। दोबारा से बारिश शुरू हो गई है और हवाएं चल रही है बहुत और बारिश हो रही है बहुत। नींद डिस्टर्ब हो रही है आपकी मैंने तो कहा था कि अंदर सो जाइए कालीन पे सो गए हैं यहीं पे। यार अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक करो, शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं फिर लेके आऊंगी नई वीडियो अपनी डेली रूटीन की, क्या होता है क्या नहीं होता है, क्या करती रहती हूँ मैं दिन भर। अभी के लिए बस इतना ही। शुजा की काफी नींद डिस्टर्ब हो रही है, वो यहीं पे सो गए हैं, अंदर जा ही नहीं रहे हैं सोने।